ट्रायम्फ मोटरसाइकिल ने भारत में नई 2022 ट्रायम्फ टाइगर 1200 को लॉन्च कर दिया है। यह बाइक भारत में 19.19 लाख रुपए की एक्स शोरूम कीमत पर लाई गई है। नई टाइगर 1200 को दो वेरिएंट जीटी प्रो और रैली प्रो में लॉन्च किया गया है। कंपनी बाइक की बुकिंग पहले से ही ले रही है। नई टाइगर 1200 कंपनी की आधिकारिक वेबसाइट और डीलरशिप से बुक किया जा सकता है। इस बाइक की लॉन्च के साथ ही अब ट्रायम्फ